हेल्थ इज वेल्थ, ये तो सब बोलते हैं। आप अपने हेल्थ के लिए क्या कुछ नहीं करते, राइट फ्रॉम प्रॉपर डाइट टू रेगुलर एक्सरसाइज एंड वॉट नॉट। बट कभी अपने पोर्टफोलियो के हेल्थ के बारे में सोचा है? अगर सोचा है तो दैट्स ग्रेट, बट अगर नहीं सोचा है तो कोई बात नहीं, अभी मिलके सोच लेते हैं। बिफोर वी गेट स्टार्टेड, हियर इज अ क्विक क्वेश्चन। मान लीजिए आपके पोर्टफोलियो में 15 पेनी स्टॉक्स है और 10 स्टॉक्स बैंकिंग सेक्टर से है। इसके अलावा आपके कोई भी कहीं पे भी इन्वेस्टमेंट्स नहीं है। अब बताइए, क्या ये पोर्टफोलियो हेल्दी है? अनहेल्दी, राइट? दिस इज बिकॉज देर आर ओनली हाईली स्पेक्युलेटिव स्टॉक्स एंड द रिमेनिंग पार्ट इज ऑल्सो इन्वेस्टेड इन ओनली वन सेक्टर। नाउ इवन इफ अ सिमिलर इवेंट टू द रिसेंट पैंडेमिक वुड हैव हैपेंड, जस्ट इमेजिन हाउ इट वुड हैव अफेक्टेड दिस पोर्टफोलियो। सो टू कॉल अ पोर्टफोलियो हेल्दी, देर शुड बी सफिशियंट डाइवर्सिफिकेशन अक्रॉस एसेट क्लासेस, जिससे आपका पोर्टफोलियो हर टाइप के मार्केट वोलेटिलिटी को टैकल कर सके और आपका ओवरऑल कैपिटल भी सेफ रखे। एंड एट द सेम टाइम इट इंश्योर्स दैट इट इज एफिशिएंट इन द लॉन्ग टर्म वेल्थ क्रिएशन। नाउ द क्वेश्चन इज, हाउ डू वी मेक अवर पोर्टफोलियो हेल्दी? टू डू दिस देर आर मल्टीपल अप्रोचेस, बट द बेस्ट एंड द ईजिएस्ट वुड बी कोर सैटेलाइट अप्रोच। दिस इज एन इंटरेस्टिंग अप्रोच वेर यू डिवाइड योर पोर्टफोलियो इन टू टू पार्ट्स। जस्ट लाइक यू नीड अ स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन टू बिल्ड योर हाउस, यू नीड अ स्ट्रॉन्ग कोर टू बिल्ड योर हेल्दी पोर्टफोलियो। This standalone foundation is not enough to live in, as you will need a strong structure on top of this foundation to increase its utility. Similarly, you can use satellites on top of your core to make the overall structure complete, and it will also bring you additional returns and benefits. These satellites are slightly volatile investments. The purpose of the satellites is to bring higher returns than the core. These satellite investments can be into some theme or an idea that you think has a great potential in the future. Now, if this potential realizes, you will have extraordinary returns in your portfolio. But if it doesn't, your core is still there to protect your portfolio. Which is that one sector or a theme that has great potential in the future? Let us know in the comments below. There are two types of satellites. One is slow-moving satellite. These are pure equity small cases, and the objective is to provide market-beating returns. These are mostly smart beta small cases, which consist of large cap stocks from top 150 stocks by market cap on the NSE. They usually have moderate volatility. And the second is fast-moving satellites. These will help you achieve additional returns, but at a cost of some extra volatility. Fast-moving satellites mainly consist of mid and small-cap stocks. These are primarily focused on a theme or a sector, and hence can catapult your returns. But these are also very volatile. Now that you are familiar with all elements of the core satellite approach, let's see how to set up core in this. You can set up your core with all-weather investing small cases and horizon portfolios, jiske through aap equity, debt and gold mein ek saath invest kar sakte hain. Equity will generate higher returns as per the markets, debt will always generate positive returns, and gold will defend your portfolio when equity is not performing well. Ek baar is graph ko dekh lijiye, jahan the blue line denotes the performance of the core portfolio. 2020 के मार्केट क्रैश में अगर आपने सिर्फ एक कोर पोर्टफोलियो में इन्वेस्ट किया होता तो आपका पोर्टफोलियो काफ़ी कम अफेक्ट होता। वेयर एज अगर आपने कोर प्लस स्लो मूविंग एंड फास्ट मूविंग सैटेलाइट्स में इन्वेस्ट किया होता, देन आपके सैटेलाइट्स ने करेक्शन फेस करना पड़ता, लेकिन द ओवरऑल पोर्टफोलियो वुड नॉट हैव बीन अफेक्टेड मच ड्यू टू द कोर। अब जरा इस लॉन्ग टर्म ग्राफ को देखिए, विच कोलेट्स डेटा फ्रॉम 2014 टू 2020। यहाँ पे यू कैन क्लियरली सी दैट द ब्लैक लाइन विच डिनोट्स फास्ट मूविंग सैटेलाइट्स गेव द हाईएस्ट रिटर्न्स, बट विद इट केम ह्यूज वॉलेटिलिटी। ऑन द अदर हैंड, इफ यू वुड हैव टेकन कोर सैटेलाइट अप्रोच एंड इन्वेस्टेड इन ऑल थ्री एलिमेंट्स विच इज डिनोटेड बाय द ग्रीन लाइन, योर ओवरऑल पोर्टफोलियो जर्नी वुड हैव बीन स्मूथ। नाउ हाउ डू यू फाइंड योर पोर्टफोलियो वेल्थ? वेल, ऑल यू नीड टू डू इज जस्ट कॉल अ डॉक्टर। जस्ट किडिंग, आपको किसी को कॉल करने की जरूरत नहीं है। Simply open the small case app and click on investments on the bottom right corner. Here you will see a list of all small cases in which you have invested. If you scroll down a bit, you will see a section as see portfolio health. Just click on it and the app will evaluate your portfolio based on a few parameters. Some of them are, does your portfolio have a strong base or core? Is the total allocation of core sufficient to handle the market volatility? Is your portfolio equipped to generate stable returns without volatility? इन पैरामीटर्स के ऊपर स्मॉल केस ऐप विल टेल यू व्हाट यू नीड टू डू इन ऑर्डर टू मेक योर पोर्टफोलियो हेल्दी। फॉर एग्जांपल, अगर आपका कोर कंपोनेंट काफी कम है या फिर आपने सिर्फ सैटेलाइट स्मॉल केसेस में इन्वेस्ट किया है, तो यू विल गेट अ मैसेज लाइक दिस। एंड आफ्टर यू हैव डन द नीडफुल, विच इज टू इंक्रीज द कोर टू एटलीस्ट 30%, यू विल गेट अ मैसेज सेइंग योर पोर्टफोलियो इज इन गुड शेप।
तो फटाफट खोलिए स्मॉल केस ऐप और चेक कीजिए अपना पोर्टफोलियो हेल्थ। और अगर आपको कोई भी क्वेरीज है रिलेटेड टू स्मॉल केस, प्लीज कमेंट देम बिलो विथ हैशटैग स्मॉल क्वेरीज एंड वी विल आंसर ऑल ऑफ देम। तब तक के लिए सब्सक्राइब एंड स्टे ट्यून्ड। वी आर ऑन अ मिशन टू मेक इन्वेस्टिंग ईजी फॉर यू।